फ्रेंड हमारे पास ये डिजिटल मल्टीमीटर है जो काम नहीं कर रहा है, तो इसको हम अभी चेक करने जा रहे हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले इसको चेक करने से पहले इसकी जो 9 वोल्ट की बैटरी है इसको आप खोल के बाहर निकाल लीजिए। उसके बाद इसका जो बैक कवर है इसको खोल के किनारे रख दीजिए फ्रेंड। उसके बाद फ्रेंड आप देख रहे हैं यहाँ पर हमारे 4 स्क्रू दिए हुए हैं, इनको आप खोल के आराम से पीसीबी को बाहर निकालिए। उसके बाद हमको इसमें फ्रेंड इसके जो डिस्प्ले है इस पर डाउट लग रहा है, तो हम सबसे पहले इसके डिस्प्ले को चेंज करेंगे। स्पेयर हमारे पास एक न्यू स्पेयर डिस्प्ले है, उसको लगा के देखेंगे, क्योंकि इसमें जो हमारी सप्लाई है फ्रेंड वो आ रही है, क्योंकि इसका कभी कभी ये एलईडी ग्लो हो रहा है, कभी नहीं कर रहा है। तो फ्रेंड इसका डिटेल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।